गाइज़ ये हमारे पास ब्लोअर वाला रूम हीटर रिपेयर होने के लिए आया और गाइज़ हमारे कस्टमर कहते हैं कि इसमें जो चलता है तो आवाज़ करता है। गाइज़ ये हमारे कस्टमर बताते हैं ये चल रहा है सही है, गर्म भी हवा दे रहा है और कमरे को गर्माहट भी दे रहा है, मगर इसमें से आवाज़ आ रही है। तो गाइज़ इसको एक बारी हम चेक करके देख लेते हैं कि आवाज़ किस चीज़ की है। ये देखिए गाइज़ इसमें आवाज़ कभी आ रही है कभी नहीं आ रही। ये देखिए गाइस इसमें से आवाज़ आ रही है, आप सुन सकते हैं। कभी आती है कभी चली जाती है, मगर ये आवाज़ करता रहता है। कभी कभी तो रेगुलर भी आवाज़ करता है गाइस। ये देखिए गाइस ये चल रहा है मगर आवाज़ कर रहा है। ये देखिए गाइस कुछ अंदर इसमें पंखड़ी के साइड में कुछ किसी चीज़ की आवाज़ आ रही है। तो गाइज़ इसको हम खोल के देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है, और गाइज़ जो भी प्रॉब्लम होगी हम आपके सामने दिखाएंगे और उसको शॉर्ट आउट करेंगे, उसको ख़त्म करेंगे उस प्रॉब्लम को। तो गाइज़ इसको हम खोलते हैं, पहले हम इसको बंद कर लेते हैं फिर आराम से खोलेंगे। तो गाइज़ इसको खोलने के लिए हमारे पास ये जो बैक साइड में होते हैं इसके 4 स्क्रू लगे हुए हैं। ये गाइज़ हम आपको दिखा सकते हैं, 1 और ये 2 और ये तीसरा स्क्रू है, ये चौथा। ये गाइस जब तक इसके पेच खुलेंगे ये हमारा कवर खुल जाएगा। ये जो पेच हैं ये जब तक ये नहीं खुलेंगे जब तक इसका कवर नहीं खुलेगा। तो गाइस इसके हम पेच खोल लेंगे अपने स्क्रू ड्राइवर से। और गाइस ये 4 मुंह वाला पेच है। तो गाइस इसको हम सारे पेच इसको खोल लेंगे जल्दी जल्दी। तो गाइज़ इसके हमने चारों पेज खोल लिए हैं। अब गाइज़ इसका हम कवर निकाल लेते हैं। ये पलट के कवर खुलेगा, ये इसको इधर से ये खुलेगा और जब इसका कवर ये बाहर निकलेगा। तो गाइज़ इसको हम पीछे से इसका कवर आराम से निकाल लेते हैं। ये देख सकते हैं गाइज़ ये कुछ खुलने के बाद इस तरीके से ये दिखता है। तो गाइज़ ये आप ये देख सकते हैं इसमें एक तो ये धागा लिपटा हुआ है, और गाइज़ सबसे पहले हम इसके धागे को निकाल लेते हैं। ये देखिए गाइज़ इसमें धागा आया हुआ है, और गाइज़ इसको हम चला के दिखाते हैं। तो गाइज़ इसमें ये देखते हैं कि किस वजह से ये आवाज़ कर रहा है। तो देख सकते हैं गाइज़ ये हमारा जो इंडिकेटर है ये हमारे पंखड़ियों में लग रहा है ब्लोअर, यानी कि हमारे जो फ़ैन की पंखड़ी है इसमें ये लग के चल रहा है। ये देख सकते हैं आप। फिर दोबारा इसको हिलाएंगे जुलाएंगे तो गाइज़ ये अटक के चलेगा। गाइज़ हम दोबारा एक बारी इसको ऑफ़ करके ऑन करेंगे और आपको अच्छी तरह से दिखाएंगे कि किस तरीके से ये आवाज़ कर रहा था। तो गाइज़ ये इसमें टच हो जाता था और ये आवाज़ करता था। तो गाइज़ इसको हम इंडिकेटर को इसके ये जो इंडिकेटर का जो कैप होता है ये वाला, ये इसमें से निकल चुका है जब ये हमारा ये फ़ैन में लग के चल रहा है। और गाइज़ ये हमारा हीटर भी अच्छी तरह काम कर रहा है। ये देख सकते हैं लाल हो रहा है हमारा ये स्प्रिंग इसकी, और फ़ैन भी आप देख सकते हैं ये अच्छी तरह से चल रहा है। मगर गाइज़ ये जो अटकने वाला सिस्टम था, ये जो लग के चलने वाला जो आवाज़ कर रहा था, तो गाइज़ यही इसकी कमी थी और कुछ कमी नहीं है इसमें। तो गाइज़ इसको हम अच्छी तरह से कवर कर देंगे और गाइज़ इसको अच्छी तरह से इसमें कैप में लगा देंगे। इसका जो इंडिकेटर है इसका कैप में लगा देंगे। तो गाइज़ देखते हैं कभी ये इंडिकेटर लूज़ ना हो और लूज़ होने के कारण दोबारा ना गिर जाए। तो गाइज़ इसको हमें अच्छी तरह इसमें फ़िटिंग करना पड़ेगा। तो गाइज़ इसको हम कर देते हैं बंद। तो गाइज़ ये जो लग के चल रहा है, तो गाइज़ इसको देखते हैं कहीं ये लूज़ तो नहीं है। तो गाइज़ हम देख लेते हैं ये कहीं इंडिकेटर में लूज़, ये अंदर कैप में लूज़ तो नहीं है। तो गाइज़ ये थोड़ा सा हमें लूज़ लग रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा धागा मार देंगे। धागा मार के जब हम इसमें इसको फंसाएंगे ताकि ये दोबारा हमारा ये निकले ना और लग के ना चले। तो गाइज़ इसमें हम धागा लपेट देते हैं। गाइज़ इसमें से जो धागा निकला था हम वही इसमें लपेट देंगे। तो गाइज़ इसमें वही वाला हम धागा लपेट देते हैं ताकि इसमें से दोबारा नहीं निकले। गाइज़ हम एल्फी भी लगा सकते थे, मगर एल्फी का वो परमानेंट चिपक जाता, मगर हमें इसमें अच्छी तरह लॉक में हमें फंसाना है ताकि अगर ये इंडिकेटर ख़राब भी हो जाता है तो हमारा आसानी से ये चेंज हो जाएगा। तो गाइज़ आप देख सकते हैं हमने धागे को अच्छी तरह लपेट दिया है, और गाइज़ इसके कवर पे हम फंसा के देखेंगे
ये अच्छी तरह फंसेगा या नहीं फंसेगा। तो गाइस ये अच्छी तरह टाइट होके फंस चुका है, यानी कि अच्छी तरह अब ये गिरेगा नहीं। तो गाइस इसको हम अब फिट कर देंगे। ये देख सकते हैं, इसको अच्छी तरह हम फिट कर देंगे गाइस। तो गाइस इसको अच्छी तरह इसकी फिटिंग बैठा के अच्छी तरह हम अब टाइट कर देंगे। तो गाइस इसमें ये जो चारों पेज जो खोले थे हमने, तो गाइस इसको दोबारा से चारों पेज को इसमें ऑलरेडी लगे हुए हैं। तो गाइस इसको हमने टाइट करके अब फिट कर लिया है। और गाइस इसको हम चला के भी देखेंगे। इसको हम प्लग लगा देते हैं। ये देखिए गाइस ये ऑन हो चुका है और इंडिकेटर हमारा ये यहाँ पे जलने लगा है। तो गाइस इसमें अब कोई आवाज़ नहीं आ रही, क्योंकि इसी के कारण ये जो इंडिकेटर इसमें टकरा रहा था, इसी की वजह से यानी कि लग के चल रहा था, जिसकी वजह से आवाज़ कर रहा था। गाइस इसमें आवाज़ के भी कई कारण होते हैं, ज़रूरी नहीं है ये इंडिकेटर ही लग के चल रहा है तो जब भी आवाज़ आ रही थी इसमें। कभी कभार हमारी मोटर में भी आवाज़ आने लगती है। और गाइस इसकी अगर जो भी मोटर में अगर आवाज़ आएगी तो हम आपको वीडियो बना के ज़रूर उसका शॉर्ट आउट दिखाएंगे, यानी कि कैसे उसको रिपेयर करेंगे। तो गाइस ये जो इसकी कमी थी हमने इसको पूरी कर दी है। जो कोई नेक्स्ट वीडियो हम बनाएंगे तो अगर किसी भी आवाज़ की तो आपको ज़रूर वीडियो बना के दिखाएंगे। अगर गाइस ये हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें गाइस।